अस्सलामुअलैकुम बच्चों। हर शहर का कोई ना कोई नाम होता है ना। आपके शहर का भी कोई नाम होगा, मेरे शहर का भी नाम है ना। लेकिन ये जो मेरी कहानी है, इसमें जो शहर है ना, इसका नाम है खू खू खू, द कॉफिंग सिटी, खांसता शहर। बिल्कुल, ये देखिए। और जनाब, इसकी जो तस्वीरें हैं वो बनाई हैं अदीलुस जफर ने। तो पढ़ते हैं। पहले मैं मुलाकात आपकी इसके एक किरदार से करवाऊं। ये देखिए, ठीक है। पहचानते हैं ना मुर्गे को। तो सुबह सवेरे उठते ही कुकड़ जो है वो कुकड़े कू की बांग शुरू कर देता। वो चाहता था कि सारा शहर जाग जाए और कामकाज में जुट जाए। उसका मानना था कि रात को सोना और सुबह सूरज तुलू होने से पहले उठ जाना चाहिए। कुक्कड़ के शहर के बहुत से दूसरे परिंदे, जानवर और इंसान भी उसके जगाने पर उठ जाते। चिड़िया और मैना भी उठकर चहकना और बातें करना शुरू कर देती। चुर चुर किक किक किक, चुर चुर। कबूतर उठकर बोलते, गुटर गू गुटर गू। कुत्ते उठकर भौंकते, वो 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 वो। बिल्लियां उठकर बोलती, म्याऊ म्याऊ। अखबार और दूध बेचने वाले अपनी अपनी मोटरसाइकिलों पर चक्कर लगाते। ये देखिए। ठीक है। अच्छा, और ये देखिए, ये क्या है? फल, सब्जी, डबल रोटी और अंडों से लदे ट्रक और वैन शहर के बाजारों और दुकानों का रुख करते। बच्चे बस, वैन, मोटर, रिक्शा और तांगे में स्कूल जाने के लिए सवार होते, है ना, बिल्कुल आपकी तरह। अच्छा, फिर क्या होता? नाश्ते के लिए होटल खुलते, बेकरियां खुलती, कारोबार के लिए फैक्ट्रियां, दफ्तर और बैंक खुलते। मर्द और औरतें सब काम करने चल पड़ते। जो घर पर रहते वो घर के काम करते। दिन, हफ्ते और साल गुजरते गए और शहर जो है ना, बड़ा होता गया, बड़ा होता गया। ये देखिए, देख रहे हैं आप? इसके बढ़ने की वजह से क्या हुआ मालूम है? दरख्त कम हो गए, क्योंकि दरख्तों को काटना पड़ा। बाग, पार्क और मैदान सुखड़ते गए और साफ हवा के साथ साथ बिजली और पानी की भी कमी हो गई। ठीक है, आबादी बढ़ती गई, लोग बढ़ते गए और चीजें कम पड़ने लगी। कुछ चीजें जो है ना, वो बहुत ज्यादा मिकदार में थी। ये तस्वीर दिखा दूं मैं पहले आपको, ठीक है? तो जैसे मिसाल के तौर पर बहुत ज्यादा लोग वो देहातों से और दूसरे शहरों से काम करने और रहने के लिए उस शहर में आकर बस गए। कुक्कड़ का शहर तो अब न सिर्फ चारों तरफ फैलता गया, बल्कि वो ऊपर आसमान की तरफ भी बढ़ता गया। अब ज्यादा फैक्ट्रियां, ज्यादा दुकानें, ज्यादा मोटर गाड़ियां और ज्यादा मोटरसाइकिलें थी। अब कूड़ा भी बहुत ज्यादा हो गया, हर तरफ उसके ढेर लगे थे। अब धुआं, धूल, मिट्टी और शोर भी बहुत ज्यादा था। बच्चे और बड़े सभी को सांस लेना मुश्किल हो गया। कुक्कड़ हर सुबह कुकड़े कू की आवाज लगाना चाहता,
मगर उसके मुंह से आवाज पता है क्या निकलती थी? ये चिड़िया और मैना भी चहकना और बातें करना चाहते थे, तो वो जो चुर चुर किक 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 चुर चुर, मगर वो बोलती और जनाब जो कबूतर थे वो भी क्या कहना चाहते थे? बिल्कुल गुटर गू, है ना? मगर उनके मुंह से भी वही आवाज निकलती, खू खू खू। कुत्ते भौंकना चाहते भौ भौ, और वो भी कहते खू खू खू। बिल्लियां बोलना चाहती म्याऊ म्याऊ म्याऊ, वो भी कहती खू। मोटरसाइकिलों की आवाज बढ़ गई, बसों और गाड़ियों की हॉर्न की आवाज भी बढ़ती गई, पॉम पॉम पॉम। ये देखिए। फैक्ट्रियों का धुआं बढ़ता गया, नई नई इमारतों के बनने से गर्दो गुबार में और शोर में इजाफा होता गया। आवाजें बताए कैसी कैसी निकलती थी पूरे शहर में। लोग बोलना चाहते थे मगर वो खांसने लगे। ये देखिए, देख रहे हैं ना आप? तो लोग भी खू खू खू। गर्ज ये कि जल्द ही इस शहर का नाम ही पड़ गया खू खू खू। वहां रहने वाले लोगों को ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, ठीक है ना? वहां रहने वाले जो जानवर, परिंदे और कीड़े मकोड़े थे, उनको भी ये बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। इनमें से कुछ ने शहर छोड़ने का फैसला कर लिया। तोते और गिलहरियां वहां से चले गए और तितलियां भी कहीं उड़ गईं, और कुछ लोगों ने भी शहर छोड़ दिया। ठीक है, तो इन बातों पर जरा गौर कीजिएगा, सही है ना? तो याद रखिएगा ये किताब खू खू खू, खांसता शहर, खू खू खू, द कॉफिंग सिटी। ठीक है, खुदा हाफिज।